हेलो हाय नमस्कार वेलकम बैक टू माय चैनल। तो सांग मैंने आज गोटे बढ़िया टॉपिक नहीं आसी आपण मान जोटा है पावर एम्प MA-7200 पॉप कंपनी रो देखिपे एटा को मु अनबॉक्सिंग करुच्ची। देखंतु ए कौन कौन सब अच्छी ये पॉप रो पैकेजिंग रू ही जना पड़ुची माने बढ़िया सेफ्टी और पैकेजिंग से आसुची। तो पॉप रो बढ़िया पावर एम्प देखो ओरिजिनल पूरा ओरिजिनल पहचान बारकोड साथी रे। तो चलतु देखी नबा। It is. channel 1 channel 2.